हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करते हैं कोरेक्स डीएक्स सिरप की। यह एक कम्बिनेशन सप्लीमेंट सिरप है जिसमें डेक्स्ट्रोमेथाप्रोफेन एंड हाइड्रोक्लोराइड क्लोराफेनेमेलेट। यह एक कफ सिरप है। इसका उपयोग सोर थ्रोट एंड ड्राई कफ में किया जाता है। यह अल्कोहल एवं कोडीन फ्री सिरप है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।